हाय फोक्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज अनबॉक्सिंग तो नहीं, बट आई हैव बीन यूजिंग अ मैकेनिकल कीबोर्ड फ्रॉम कॉस्मिक बाइट फॉर अ मंथ नाउ। तो उसके बारे में थोड़ा आपको बता देते हैं मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है उसके साथ, और कैसी क्वालिटी है, साउंड कैसा है। बेसिकली ये ऑटिमा ब्लू स्विच वाला कीबोर्ड है, कॉस्मिक बाइट फायरफ्लाई GB16, और ये 10 कीलेस डिज़ाइन में आता है, मतलब नमकीन नहीं होगा इसमें। सो मैं इसका अभी आपको आवाज़ सुना देता हूँ एंड देन विल टेल यू द क्वालिटी। सो दिस इज़ द कीबोर्ड हियर, 10 कीलेस डिज़ाइन, फुल RGB एंड फुल एंटी घोस्टिंग कीज़। ठीक है, तो फुल एंटी घोस्टिंग मतलब ये सारे की को रीड करेगा, आप एक साथ दबाएंगे। पहले इसकी आवाज़ सुन लेते हैं। अब मैं आपको इसका स्विच पे दिखा देता हूँ। ये इसका स्विच है, ऑटोमे ब्लू स्विचेस, और ये इसके की कैप्स हैं। की कैप्स चेंज हो सकते हैं। साउंड अच्छा है, वायर्ड ब्रेडेड वायर में आता है इस टाइप के। ठीक है, ब्रेडेड वायर है, स्ट्रॉन्ग है। साउंड्स काफ़ी अच्छे हैं, कलर्स अच्छे हैं, फुल एंटी घोस्टिंग है, और क्वालिटी प्लास्टिक है, लेकिन क्वालिटी प्लास्टिक है, लेकिन इसका क्वालिटी काफ़ी हैवी है, मतलब प्रीमियम फील होता है। ऑन अमेज़ॉन 2500 का लिस्टेड है, और कभी 2000 का भी मिलता है, तो यू कैन चेक इट आउट। क्वालिटी अच्छी है, 10 कीलेस है, लाइटिंग, फुल RGB, एंटी घोस्टिंग, और टाइप करने में फील एंड फीडबैक जो प्रेशर है वो एडिक्वेट है, तो यू विल नॉट फील एन्जॉय टाइपिंग इन दिस। होप यू दिस इज़ क्वाइट गुड फॉर यू। मैं इसका आपको बॉक्स दिखा देता हूँ, कैसे बॉक्स में आता है। सो दिस इज़ द बॉक्स, फायरफ्लाई GB16, RGB लाइटिंग इफेक्ट्स और की एंटी घोस्टिंग। सो यही था। Hope you liked it. Please comment down below and subscribe to the channel. Share it with your friends for more intriguing content and good technological feats. Thank you so much for watching. Bye.